इस तरह से आपको भी ये डाल लेना है ऑयल। और ये देखो कितना फ़र्क आ चुका है दोनों ऑयलों में। यह है पानी का नतीजा। अब उल्टा ही करना पड़ेगा ये करने के लिए। तो नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेके हैं केल्विन लीटर का 180 लीटर का ये फ्रिज है। जो इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है वो ये आ रही थी कि कस्टमर ने किसी टेक्नीशियन भाई से इसका फ्रीजर डलवाया था, क्योंकि उन्होंने लीकेज कर दिया था। तो भाई वो डलवाने के बाद लगभग 15 दिन के बाद ये प्रॉब्लम आई वापस की कूलिंग करना बंद कर दिया, पानी की आवाज़ आने लग गई। तो हमने चेक किया तो इसमें कोई लीकेज भी नहीं था, लेकिन इसमें पानी की आवाज़ आने लगी। तो कहने का मतलब इसमें कंडेंसर भी टेक्नीशियन ने चेंज कर दिया था और फ्रीजर भी चेंज कर दिया था, फिर भी वो पानी की आवाज़ आ रही है। तो भाई हमने क्या किया, हमने फिर कंप्रेसर को दोनों तरफ से काटा। और उसके बाद अब भाई इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो ये है कि कंप्रेसर के अंदर पानी चला गया है, इस वजह से ये इशू आ रहा है। तो भाइयों अब इसमें से हम इसका ऑयल निकाल रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं किस तरह से इसका ऑयल निकाला जा रहा है। और भाइयों इसका ऑयल निकालें तो इसी तरह से निकालें, 2 गिलास रखें आप भी और इसी तरह से ऑयल निकालें, ताकि आपको पता चल सके कि इसके अंदर इतना ऑयल है और आप कंफ्यूज ना हो कि इसमें कितना ऑयल डालें और कौन सी कंपनी का डालें। तो भाई वो दिखा रहे हैं वीडियो के अंदर में, थोड़ा सा स्किप कर देते हैं वीडियो को। तो आप भाइयों आपको जिस तरह से ऑयल निकाला जा रहा है, जिस तरीके से हम ऑयल निकालें उसी तरीके से आप भी ऑयल निकालें। इसको हिला डुलाना है, उसके बाद ही ऑयल निकालें ताकि बिल्कुल पूरा ऑयल निकल सके इसका। ठीक है भाई। तो भाई जैसे ही ऑयल पूरा हो जाए, इसमें से निकलना बंद हो जाए, तो उसके बाद आपको ये जोरोल कंपनी का ऑयल दिखाया जा रहा है, जिस 300 TDS के साथ है। और इसकी जो प्रिंट रेट आएगी 210 रुपये के हिसाब से आएगी। और भाइयों इसमें जो आएगा 250 ग्राम ऑयल आएगा। तो भाई कितना डालना है वो बताते हैं अब आपको। भाई वीडियो को बारीकी से देखिए और इसमें 2 गिलास ले लेना है। दोनों में से आपको दिखाया जा रहा है भाइयों, इसमें पुराना ऑयल और इसमें नया ऑयल है। तो भाई क्या करना है, जो ऑयल है उससे थोड़ा सा हल्का सा ज़्यादा ऑयल लेना है आपको, क्योंकि इसके अंदर जो ऑयल रहता है वो जल भी जाता है चलने की वजह से, और ऊपर कंडेंसर के ऊपर चढ़ भी जाता है, उस वजह से क्या है ऑयल कम हो जाता है। तो भाई थोड़ा सा ज़्यादा लेना है आपको। ठीक है भाई। अंदर अब ऑयल को कैसे डालोगे, तो भाई सबसे पहले आपको ये चार्जिंग लाइन लगानी है। लेकिन ये चार्जिंग लाइन कहाँ लगाओगे, तो भाई जहाँ पिन वाल लगा रहता है हमेशा, या कई कंप्रेसर में नहीं लगा रहता है और आप ऑयल चेंज करने जा रहे हो तो आपको पिन वाल लगाना ज़रूरी है भाइयों। और भाइयों अब इसमें क्या करना है, आपको कुछ ऑयल इस तरह से डालना है, लेकिन नहीं डल पाएगा इस तरह से। भाइयों आपको भी क्या करना है, खाली डिब्बी ले लेनी है और उसमें कुछ इस तरह से गिलास का जो ऑयल उसमें डालना है। तो भाई गिलास में तो इसलिए डाला था हमने ताकि पता चल सके कि कितना ऑयल इसके अंदर है। ठीक है भाई। तो अब आपको क्या करना है, ऐसी कोई डिब्बी ले लेनी है और उसमें गिलास की जो ऑयल है वो इसमें डाल देना। उसके बाद क्या करना है, जो हमारा चार्जिंग लाइन हो और उस पर जो लगाया हुआ अपना सिस्टम है, कहने का मतलब उसमें से इस तरह से डालना है। भाई आपको डालने की प्रक्रिया दिखाई जा रही है, आसानी से डालिए, कोई चलाना नहीं है कंप्रेसर को, किसी तरह का कुछ भी नहीं है, आराम से डालिए। धीरे धीरे ये मात्रा में अंदर चला जाएगा ऑटोमेटिक, आपको कुछ भी समस्या नहीं आएगी भाइयों, आसानी से डालिए। तो भाई हमने वीडियो को स्किप कर दिया है, पूरा ऑयल डाल दिया, आसानी से डल जाएगा। उसके बाद क्या करना है भाई वो देखिए, आपको अपने मुंह की मदद से इसमें थोड़ा हवा लगानी है, फ्रेशर से जाएगा। फ्रेशर से जाने के बाद आपको पता चल जाएगा अच्छी तरह से, बिल्कुल क्लीन होने के बाद आप समझ जाए कि इसके अंदर पूरा ऑयल जा चुका है। तो भाई जाने के बाद आसानी से अब कुछ नहीं करना है आपको, जैसे कंप्रेसर निकाला था उसी तरह से वापस लगा देना है भाइयों। उसके बाद आपका ऑयल चेंज हो चुका है और जो पुराना ऑयल था उसमें पानी था तो वो पूरा क्लीन हो चुका है। उसके बाद क्या करना है भाइयों, भाई उसके बाद आपका कंडेंसर है उसको गर्म करके उसको साफ़ करना है। अंदर जो फ्रीजर लगा हुआ है उसके अंदर आपको एंटीक चौक या CTC डाल के उसको भी साफ़ करना है। उसके बाद ही आपको गैस डालनी है। तो भाई वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। जय हिंद।